नमस्कार दोस्तों। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर मेडिसिन गुरु में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एसपीएल के इस्टोवॉल कफ सिरप के बारे में। पूरी रिव्यू करेंगे दोस्तों इस मेडिसिन की, तो बने रहेगा वीडियो के लास्ट तक और हमारे चैनल मिस्टर मेडिसिन गुरु को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से नेट 60 ml का जो है एसपीएल का इस्टोवॉल कफ सिरप है, जो कि एसपीएल वर्ल्ड क्लास होम्योपैथिक मेडिसिन है। आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से जो है इनके इंग्रेडिएंट्स हैं, कंपोजिशन बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स से मिलकर के बना हुआ है, कई सारे एक्सट्रैक्ट्स निकाल करके जो है फिर इसको बनाया जाता है। कंपनी की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया बाई एसपीएल प्राइवेट लिमिटेड। अब बात करते हैं दोस्तों ये किस किस इंडिकेशन में काम करता है। तो बात करें दोस्तों इंडिकेशन की ड्राई एंड प्रोटेक्टिव कफ, सूखी खांसी में दोस्तों काम करता है। साथ ही साथ यह दोस्तों किसी भी तरह का खांसी रहता है उसमें काम करता है। स्मोकर कफ में है, कफ एसोसिएटेड विद द लेरेनाइटिस एंड ब्रोंकाइटिस एंड ट्रैकियाइटिस, इन सारी जगहों पे काम करता है। डोज की बात करें दोस्तों, डोज इसका 5 ml है। एडल्ट को और चिल्ड्रन को 2.5 ml देना है।